بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی اس اہم عنوان، اس اہم سلسلے کا ایک اور موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے لوگوں سے معاملہ کرنے کے آداب۔ اسلامی شریعت نے انسانوں کو کچھ ایسا بنایا ہے کہ ان کو ایک دوسرے کے ساتھ ملنے ملانے، ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ کرنے، ایک دوسرے کے ساتھ لین دین کرنے، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے، چلنے پھرنے اور ایک دوسرے کے ساتھ عام طور پر میل جول رکھنے کا ان کو محتاج بنایا ہوا ہے۔ انسانی زندگی میں میل جول کی بڑی اہمیت ہے، معاملات لوگوں سے مل کر ہی انسان کے پورے ہوتے ہیں، بلکہ انسانی سماج میں قید تنہائی ایک سزا ہے۔ کسی کو تنہا رکھ دیں، لوگوں سے الگ رکھ دیں تو یہ تو سزا ہے اس کے لیے، قید تنہائی بڑی سخت سزا سمجھی جاتی ہے۔ تو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو جب لوگوں سے ملنے جلنے والا انسان کی حیثیت سے متعارف کروایا ہے تو پھر آداب سکھائے ہیں کہ ہم اور آپ کو کچھ آداب یہاں بھی ملحوظ رکھنے چاہیے لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے۔ ہمارے معاملات سماجی قسم کے ہو سکتے ہیں، ہمارے معاملات تجارتی ہو سکتے ہیں، ہمارے معاملات رشتے ناتوں کے حوالے سے ہو سکتے ہیں، ہمارے معاملات کسی بھی ایک ادارے سے جڑے ہونے والے افراد کی مختلف حیثیتوں سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں۔ تو ہم کسی کے ساتھ بھی، ایک مسلمان کے ساتھ جب معاملہ کریں تو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ہم اور آپ کو کچھ آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے تاکہ ہمارا معاملہ ایسا ہو کہ ہماری ذات سے سامنے والے کا فائدہ ہو، اور اگر فائدہ نہیں تو کم از کم ہماری طرف سے کوئی نقصان نہ ہو۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ میں آپ کے سامنے کئی آداب گنانے جا رہا ہوں۔ شریعت اسلامیہ میں ان میں سے ہر ایک کی تفصیلات میں دلائل موجود ہیں، لیکن میں مختصراً آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں تو دلائل نہیں ذکر کروں گا، لیکن ایک بنیادی ضابطہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے مالی صدقے کے علاوہ دیگر صدقات کا تذکرہ بیان کیا، یعنی جس طرح مال اللہ کی راہ میں دے کر، کسی غریب کو دے کر آدمی کو صدقہ ملتا ہے، مال دیے بغیر بھی آدمی صدقہ کماتا ہے، نیکی کماتا ہے، مختلف شکلیں اللہ کے نبی نے گنائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تعین صانعا، کوئی کاریگر ہے مدد کر دو، یہ بھی صدقہ ہے۔ او تصنع لأخرق، کوئی آدمی کام کرنے کا سلیقہ نہیں جانتا، اسے کام کرنا سکھا دو، یہ بھی صدقہ ہے۔ امر بالمعروف صدقہ، کسی کو نیکی کی بات بتا دو، یہ بھی صدقہ ہے۔ ونہی عن المنکر، اگر کسی کو برائی سے روک دو تو وہ بھی صدقہ۔ صدقے کی الگ الگ شکلیں اللہ کے نبی نے گنائی، تو آخر میں آ کر اللہ کے نبی نے فرمایا تکف عن الناس شرک، تم لوگوں سے اپنے شر کو روک لو، یعنی تمہارا شر لوگوں تک نہ پہنچ پائے اس سے روک لو، یہ خود بھی ایک صدقہ۔ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ نبی علیہ السلام کی یہ جو کلمات ہیں، یہ جو ارشاد ہے، یہ خود تعامل کے سارے آداب، لوگوں کے ساتھ معاملے کے سارے آداب کی دلیل ہے۔ اس ایک لفظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب آداب گویا سمجھا دیے ہم اور آپ کو، کہ آدمی کو ایسا ہونا چاہیے کہ میری ذات سے آدمی کا بھلا ہو، اگر بھلا نہیں ہو سکتا تو نقصان کم سے کم میری طرف سے آدمی کو نہ ہونے پائے۔ تو ایک جامع ضابطہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دے دیا، جو ان سارے آداب کی دلیل ہے جن آداب کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ کو اپنے معاملات کے اندر کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے کن آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے؟ سب سے پہلا ادب یہ کہ لوگوں کے احساسات اور ان کے مشاعر کا احساس، جذبات اور احساسات کا خیال رکھنا چاہیے، لوگوں کے جذبات اور احساسات کا پورا پورا لحاظ رکھنا چاہیے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت اتنا جو ہے مسلمان کو حساس انسان بناتی ہے کہ انسان اس بات کا خیال رکھے کہ بھئی سامنے والے کے بھی کچھ جذبات ہوتے ہیں، سامنے والے کے بھی کچھ احساسات ہوتے ہیں۔
हम और आपको उनके एहसासात का लिहाज रखकर मुआमला करना चाहिए। वो आदमी बसा औकात गुनहगार भी होगा, गलत भी हो सकता है, लेकिन उसके गुनाह को गुनाह कहें, गलत को गलत कहें, उसकी तंबीह करें, लेकिन लिहाज रखें कि बहरहाल वो आपके जैसे वो भी एक इंसान है, उसकी अपनी भी एक दुनिया है। इस्लामी शरीयत कहती है हर आदमी के साथ मुआमला करते हुए उसके जज्बात का और उसके एहसासात का ख्याल रखना चाहिए, ऐसी तौहीन ऐसी बेइज्जती के साथ मुआमला नहीं करना चाहिए कि जिसकी वजह से वो इंतहाई तकलीफ महसूस करे। आदमी के जज्बात और एहसासात का ख्याल रखें, उसकी दिल शिकनी ना करें, अपने मुआमलात के जरिए उसके दिल को चोट ना पहुंचाएं, आप उसकी इसलाह करें, आप उसको सुधारें, लेकिन ऐसा ना हो कि आप उसे चोट करने वाले बन जाएं, उसकी तौहीन करने वाले बन जाएं, उसकी तजलील करने वाले बन जाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। यह पहला अदब है। बसा औकात बाज़ लोगों की एक तबीयत होती है कि लोगों को मजबूर कर देते हैं, लोगों को इंतहाई झुका देते हैं, उनको तस्कीन मिलती है, सुकून मिलता है उनको, कि इसलिए मैंने सामने वाले को बिल्कुल मजबूर कर दिया, झुका लिया, कामयाब हो गया। नहीं, इस्लामी शरीयत कहती किसी को जो है इतना भी जो है ना झुकाओ कि आदमी सर जो है जमीन तक ले जाए और उसके बाद अपना सर जमीन में धंसा दे। नहीं, आदमी के एहसासात जज्बात होते हैं, उनका ख्याल रखो। आपको इस्लामी शरीयत खैर और शर सिखाने का भी और दूसरे बहुत सारी चीजों का भी अदब सिखाती जरूर है, लेकिन आपको यह कहती है कि आपको अपनी जिंदगी में इसका ख्याल रखना चाहिए कि आप सामने वाले लोगों के जज्बात और एहसासात का ख्याल रखें। दूसरा अदब हम और आपको इस्लामी शरीयत यह सिखाती है कि देखो लोगों के साथ मुआमला करते हुए उनकी तबीयतों का जो फर्क होता है और उनके जो हालात होते हैं उनका लिहाज रखना चाहिए। यह बड़ी अहम बात है। एक आदमी जो है गुस्सा उसका मिजाज उसके मिजाज में है और एक आदमी नर्म तबीयत का है। जो सुलूक आप नर्म तबीयत वाले के साथ रवा रखते हैं वो गुस्से वाले आदमी के साथ नहीं रख सकते, और जो तरीका आपका गुस्से वाले आदमी के साथ मामला करने का होता है वो जो है नर्म तबीयत वाले आदमी के साथ नहीं कर सकते। तबीयतें तबीयतें अलग होती हैं, आपकी तबीयत एक जैसी होगी लेकिन आप लोगों के साथ मुआमला करते हुए अपनी तबीयत से ज्यादा सामने वाले की तबीयत का लिहाज रखकर मुआमला करें। यह बड़ी आम बात है। हमें से बहुत सारे लोग कहते हैं भाई मैं ऐसा ही हूं। ठीक है, आप ऐसे ही हैं, लेकिन इस्लाम आपको यह सिखाता है कि आप सिर्फ अपने मिजाज अपनी तबीयत को ना देखें, सामने वाले को देखें, उसकी तबीयत का लिहाज करें, और न सिर्फ ये कि उसकी तबीयत उसके हालात का भी ख्याल रखें। देखिए, एक आदमी के साथ आप कोई किसी मामले पे गुफ्तगु करना चाहते, कुछ लंबी गुफ्तगु करना चाहते, हो सकता है आज से पहले 10 मरतबा उसने आपकी लंबी गुफ्तगु सुनी होगी, मशवरा दिया होगा, लेकिन आज उसके हालात ऐसे नहीं, आज उसे कहीं जल्दी पहुंचना है, या आज वो किसी काम में मशगूल है, या आज उसकी तबीयत मुकद्दर है किसी मसले को लेकर, वो अपनी ही परेशानी में किसी और की सुनने के काबिल नहीं। तो आप उसके हालात का लिहाज करें, सामने वाले आदमी के साथ मुआमलात करते हुए उसके हालात का लिहाज करना और उसकी तबीयतों का जो फर्क होता है इसका लिहाज रखना। इस्लामी शरीयत ये अदब हम और आपको सिखाती है कि हम और आप इन बातों का ख्याल रखें कि हम मामला कर रहे हैं तो मामला करते हुए अपने से ज्यादा सामने वाले की तबीयत मिजाज और सामने वाले के हालात का लिहाज रखकर मामला करें। सुबहानअल्लाह, कितना प्यारा अदब है जो इस्लामी शरीयत हम और आपको सिखाती है। एक अदब इस्लामी शरीयत यह भी सिखाती है कि देखो लोगों को उनके शायन शान मामला करके उनका एहतराम उनका लिहाज रखा करो। वो कैसे? देखिए, एक आदमी जिम्मेदार आदमी है और एक आदमी जो है मातहत है, उनके मातहत से जिस लबो लहजे में आप बात करें उसी लबो लहजे में आप उनके जिम्मेदार से बात करें, यह जेब नहीं देता आपको। लोगों को समाज में अल्लाह ताला ने ऊंच नीच रखी, अल्लाह की बनाई हुई। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर यह बात साफ तौर पे बयान फरमाई कि वरफा बादम फौक बादिन दरजात, अल्लाह ने बाज लोगों को बाज लोगों पे फर्क मरातिब की यह बात तय की हुई, फौकियत दी अल्लाह ताला किसी ना किसी एतबार से। तो ये जो दर्जा बंदी है, मुआमला करने में उस दर्जा बंदी का लिहाज होना चाहिए, मुआमला करने में उस आदमी की दर्जा बंदी का लिहाज होना चाहिए। जो आदमी समाज में मोहतरम है उसके एहतराम का लिहाज रखें आप, और जो आदमी समाज के अंदर एक मुकाम रखता है उसके मुकाम का ख्याल रखें आप। तो लोगों को उनके दर्जे के मुताबिक मामला करना यह भी इस्लामी शरीयत हम और आपको सिखाती है। एक अदब हमारी और आपके सामने यह है
कि हम और आपको लोगों से पूरी तरह लाताल्लुक भी नहीं होना चाहिए। कुछ लोग एक तबीयत ये सीखते हैं कि भाई देखो लोगों से जितने गैर मुताल्लिक रहोगे उतने महफूज रहोगे, उतने ही ज्यादा सही सालिम रहोगे। देखें इसमें इफरातो तफरीत असल में बहुत गलत है। आप किसी आदमी से इतने जुड़ जाएं कि आप हर बात पूछते जाएं, हर बात जरूरी नहीं कि हर आदमी आपको अपनी हर बात बताए। कुछ लोगों का मिजाज खोदने वाला होता है, खोदते जाते हैं इतनी गहराई में कि आदमी तंग आ जाता है कि भाई आखिर मेरी कोई प्राइवेसी भी है कि नहीं है, मेरी कोई प्राइवेसी भी है कि नहीं, कि भाई मेरी अपनी भी कोई जिंदगी है कि नहीं, क्या सब चीजें आपको मैं बता दूं? ऐसा तो नहीं हो सकता, ये इफरात है। और तफरीत ये है कि आदमी मिलता है तो उसके हाल चाल तक नहीं पूछता भाई कैसे ठीक ठाक चल रहे, सेहत ठीक है, घर बार में सब लोग ठीक है, कोई परेशानी तो नहीं, छोटी मोटी कोई मदद मैं आपकी कर सकता हूं, बताइए कुछ भी। ये जो बात है लोगों के हाल अहवाल से जानकारी, वाकिफियत, लोगों के हालात से वाकिफियत रखना और हाल चाल पूछते रहना और कोशिश करना कि थोड़े बहुत से ही काम आए, ये इस्लामी शरीयत हमको सिखाती है। न इस कदर ज्यादा अंदर घुस जाइए कि वो परेशान हो जाए, और न इस कदर ज्यादा अल्लाह ताल्लुक हो जाइए कि जैसे आपका उससे कुछ लेना देना नहीं, नहीं ऐसा नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी जाबिते को समझाते हुए बड़ी प्यारी बात आपने कही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल मुमिनु अल्लज़ी युखालितु अन्नास व यस्बिरु अला अदाहुम खैरु मिन अल्लज़ी ला युखालितु अन्नास व ला यस्बिरु अला अदाहुम। वो मोमिन जो लोगों से मेल जोल रखता है और इस मेलजोल रखने में कभी कभार सामने से तकलीफ हो जाती है तो उस तकलीफ पे सब्र करता है, वो मोमिन बेहतर है, अच्छा है, बरतर है, आला है उस मोमिन के मुकाबले में जो लोगों से मेलजोल नहीं रखता और उनकी तरफ से तकलीफ भी नहीं होती तो सब्र करने की नौबत भी नहीं आती। मालूम क्या हुआ, मामलात के आदाब में से एक अहम अदब यह भी है कि इतनी ज्यादा प्राइवेट नक बना दीजिए लोगों को कि जो है पता चले कि सलाम के बाद हालचाल पूछना भी जो है ऐब समझा जाए, और इस कदर ज्यादा दखील भी ना हो जाए कि आदमी सोचे जिंदगी मेरी है कि इसकी, मामलात मेरे हैं कि इसके, ये दोनों चीजें नहीं होनी चाहिए। इफरात और तफरीत के दरमियान रहते हुए लोगों के हाल अहवाल उनके मामलात से बाखबर रहना चाहिए। किसी के पीठ पीछे पर के ऐब जोई ये नहीं, लेकिन लोगों के हालात जो लोगों को वो बताना पसंद करें, और लोगों को बसा औकात ऐसा कोई हमदर्द मिल जाए जो उनकी तकलीफ सुन ले तो बहुत खुशी महसूस होती है, तो वो मुकाम दीजिए कि आपको सुनाकर आपसे डिस्कस करके वो आदमी सुकून महसूस कर सके। ये भी इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ एक अदब है। इस्लामी शरीयत का एक अदब यह भी है कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले कही कि सामने वालों को आप उनके शाया निशान दर्जा दें, लेकिन वही एक अदब यह भी है कि जिनको अल्लाह ने दर्जे दिए हैं उनको यह अदब सिखाया है कि आप हमेशा यह ना कहें कि मेरे दर्जे के मुताबिक मेरे शाया ने शान ही मामला करो, नहीं, आजिजी और तवाजो इख्तियार करो। सुभान अल्लाह, इस्लाम हमेशा दो तरफा रहनुमाई करता है। एक तरफ तो उनको सिखाता है कि भाई जिनको मर्तबा मिला है उनका लिहाज रखो आप, और जिनको मर्तबा मिला है उनको कहता है कि जरा नीचे उतर के आओ, जरा तवाजो इख्तियार करो, जरा आजिजी इख्तियार करो और लोगों तक की सतह तक आने की कोशिश करो, मेल जोल रखो। नबी नबी थे लेकिन सहाबा के दरमियान रहते थे, सहाबा के दरमियान बैठते थे, सहाबा आपके दाएं बाएं आपके साथ यूं रहते थे जैसे आपके साथी हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इससे ज्यादा बड़ी मिसाल क्या हो सकती है कि एक आदमी बड़ा होकर भी छोटों के दरमियान कैसे रहना रहा जा सकता है, इसकी मिसाल अल्लाह के नबी ने सिखाई है। तो मामलात करने में जिनको अल्लाह ने किसी भी हैसियत से जरा ऊंचा मुकाम दिया, इल्म में, दौलत में, ओहदे में, समझ बूझ में, किसी भी हैसियत से अल्लाह ने आपको अगर फौकियत दी है वो ठीक है अपनी जगह, लेकिन आप लोगों के अंदर तवाजो इख्तियार करके जीना सीखें। ये अदब इस्लामी शरीयत हम और आपको सिखाती है। तो लोगों के साथ मुआवला करने का एक अदब यह भी है कि आदमी साहिब हैसियत मुकामो मरतबा हो, सब कुछ हो, लेकिन मुआवला करने में आदमी अपने आप को जमीन पर रखे, आसमान में ना उड़ा करे। इस्लामी शरीयत हम और आपको यह सिखाती है। एक अदब इस्लामी शरीयत यह भी सिखाती है कि आदमी को लोगों से मिलते हुए मेलजोल रखते हुए मुस्कुराना चाहिए। तलाकतुल वजह, मुस्कुराता चेहरा, लोगों से मिलते हुए आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं होनी चाहिए, आपके चेहरे पर वो आसार नहीं होना चाहिए कि कोई तकलीफ दे काम कर रहे हैं। बाज लोग इतना ज्यादा मुंह बिगाड़े रहते हैं कि आदमी मिलने का इरादा भी हो तो चेहरा देखकर रुख फेर कर चला जाए, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात कही
कि आदमी को हर नेकी को गैर मामूली समझना चाहिए, अहमियत देनी चाहिए, चाहे वो अपने भाई से मुस्कुराते चेहरे से मुलाकात करके मिलना ही क्यों ना हो। ये बात याद रखें कि एक मुस्कुराहट आपके चेहरे की, किसी भी आदमी का सामना करते हुए एक जो मुस्कुराहट होती है, आदमी का दिल जीत लेती है और आपके दिल में, उसके दिल में आपके लिए पाए जाने वाले बहुत सारे गलत जज्बात को मिटा देती है। बड़ी कीमती है ये जो चेहरे की जो मुस्कुराहट है मुलाकात के वक्त की, ये दुनिया की कीमती तरीन चीजों में से एक है। और बड़ा नादान है वो इंसान जो इस दौलत से महरूम है। ये आप मुखातब को जीतने के लिए बड़ा कामयाब हथियार है। मुस्कुराते चेहरे से मिले, आपका दुश्मन भी डगमगा जाएगा आपके सामने। ये इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ अदब है कि आप कभी किसी से मिले तो चेहरे पे मुस्कुराहट सजाए रहें। ऐसा चेहरा ना हो कि आदमी अच्छे इरादे से आए, आपका चेहरा देखकर रुख फेर कर चला जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। लोगों के साथ मुआमला करने का यह भी एक अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको बताया है। लोगों से मुआमला करने के आदाब में से एक बड़ा ही अहम अदब इस्लाम ने यह भी सिखाया है कि देखो, जब बात करो तो सामने वाले की समझबूझ का मेयार देखकर बात करो। एक आदमी भोला भाला आदमी है, उसे अपनी जिंदगी की सुबह शाम घर दुकान मकान और एक महदूद दायरे से बड़ी कुछ बात उसकी नहीं है, और आप उसे ईरान और तुरान के मसले समझा रहे हैं, यह अदब नहीं है मामला करने का उसके साथ। वो बेचारा परेशान होगा, उसको आधी समझ में आएगी, नहीं समझ आधी नहीं समझ में आएगी। और वहीं आप किसी जे इल्म आदमी के सामने बैठे हैं, किसी इल्मी मसले पे गुफ्तगु करने के बजाय, संजीदा मसाइल पे गुफ्तगु करने के बजाय, बाजार की बेकार की इधर उधर की बातों में वक्त गुजारें, ये उसके साथ जो है उसकी नाकदरी वाली बात है। तो गुफ्तगु करते हुए इसका भी ख्याल रखें कि सामने वाले की अक्ल किस मेयार की है, और उस आदमी के एतबार से आप गुफ्तगु किया करें। यह फर्क याद रखें कि लोगों को उनकी अक्ल और समझबूझ के मुताबिक बात करना, उसका लिहाज रख के बात करना, यह बड़ी समझदारों की अलामत है। इस्लामी शरीयत आपको ऐसा ही समझदार इंसान देखना चाहती है। एक अदब यह भी है कि लोगों के बारे में जब भी आप निकलें बाहर तो हमेशा हुस्ने जन अपने दिल में रखें। कुछ तबीयतें इतनी मुकद्दर हो जाती हैं लोगों के मसाइल इधर उधर की कहानियां किस्से और फुलां ये सुनने के बाद, और बसा औकात बाज लोगों की बदसलूकी की वजह से तबीयतें इतनी मुकद्दर हो जाती हैं कि हर आदमी के बारे में नेगेटिव थिंकिंग यानी मनफी सोच आ जाती है, बदगुमानी लोगों के बारे में आ जाती है, हुस्ने जन किसी इंसान के बारे में बाकी नहीं रहता। नहीं, इस्लामी शरीयत अदब सिखाती है कि ज़ुन्नु बिल मुमिनीना खैरा, मोमिनों के साथ हुस्नेज़न होना चाहिए हमेशा, मोमिनों के बारे में हमेशा अच्छा गुमान अच्छे ख्यालात होना चाहिए। हर आदमी से डर, ये आदमी मेरा बुरा चाहता है, ये आदमी मेरे बारे में गलत सोचता है, ये देखो ये आदमी हमेशा कुछ ना कुछ मेरी नाकदरी करता है, ये आदमी हमेशा मुझे बदनाम करने, ये सोच लेकर जीना ये बीमार ज़हनियत है, ये बीमार ज़हनियत है। आदमी को हुस्नेज़न के साथ जीना चाहिए, हुस्नेज़न लोगों से रखना चाहिए। हां, एक अगर मुतय्यन शख्स है वो उस आदमी मुजर्रब है कि वो आपको नुकसान ही पहुंचाता है, अगर आप उसके ताल्लुक से हुस्नेज़न ना रखें, इस्लामी शरीयत आपको बिल्कुल इजाजत देती है, लेकिन उस एक आदमी के तर्ज अमल की वजह से सारे लोगों के बारे में यह राय कायम कर लें और बदगुमान हो जाएं कि सब ऐसे ही होते हैं, तो फिर ये इस्लामी शरीयत की नजर में सही चीज नहीं। तो इस्लामी शरीयत ये अदब सिखाती है, लोगों के साथ हुस्ने ज़न रखकर मुआमलात करना चाहिए। आप सोचें, अगर हम एक दूसरे के बारे में बदगुमान ही रहे तो हमारे मुआमलात आगे नहीं बढ़ पाएंगे, हम खुद साख्ता एक जेल में, एक कैद खाने में जिएंगे और अपने ऊपर खुद साख्ता एक किस्म का अजाब मुसल्लत कर देंगे, एक तकलीफ में अपने आप को मुबतला कर लेंगे। आदमी को चाहिए कि इस बात का ख्याल रखे कि हुस्ने ज़न से लोगों के साथ मुआमलात करें, यह भी एक अदब है। एक अदब यह भी है कि लोगों की गलतियों कोताहियों को नजरअंदाज करना सीखें और कोशिश करें कि लोगों के ऐब आपकी नजर में ना आने पाए। एक मिजाज यह है किसी के ऐब जोई करना, ऐब तलाश करते हुए जाना, यह तो बहुत बुरी बात है, लेकिन ये जो बात है उसके बिल्कुल बराक्स है कि आप अपने तौर पे कोशिश करें कि भाई लोगों की खराबियां जितनी कम मुझे मालूम हो उतना अच्छा है। अब इसका तरीका क्या है, खामखा मैं उसके बारे में तफ्तीश ना करूं, कोई आके मुझे सुनाना चाहे गैर मुतालिक बोलो भाई ये सारी चीजें मुझे मत सुनाओ। कोशिश ये करो जहां तक हो सके लोगों की खराबियां लोगों की गलतियां, देखो अगर आप ढूंढने जाएंगे तो लोग कहते हैं चांद में भी दाग निकलता है, मिसाल देकर कहते हैं चांद में भी दाग है, चांद रोशन बहुत है लेकिन उसमें भी दाग है,
कमजोरियां हर इंसान के अंदर, लफ्जिशें हर एक के अंदर होती हैं, तो एक तबीयत यह है कि लोग उनके पीछे पड़े। ये तो गलत है, सब मानते हैं किसी की आयब जोई करना, आयब तलाश करने में लग जाना, ये तो गलत है ही। लेकिन एक तबीयत यह भी है कि आदमी को इतना ज्यादा अपने आप को बचाना चाहिए कि मैं जहां तक हो सकूं लोगों के आयब नहीं जानूंगा, मैं कोशिश करेंगे कि मुझे क्या लेना देना, फलां के अंदर यह है, फलां के अंदर यह, फलां लोग आज ऐसा मिजाज रखते हैं पूरे बस्ती के लोगों के, किस घर में किसका क्या मामला चल रहा है, सारे आयब, सारे झगड़े, सारे खराबियां, सारी गलतियां मेरे इल्म में। यह अच्छा मिजाज नहीं है। लोग समझते मैं बड़ा बाखबर इंसान हूं, नहीं, ऐसे बाखबर होने से बेखबरी अच्छी है। आप लोगों के मामलात से जहां तक हो सके ला इल्म रहे, उनकी गलतियों और उनकी कोताहियों से। देखिए दो चीजों में फर्क है, एक है लोगों के बारे में इतनी मालूमात रखना कि जिससे आप लोगों में मामला करने के सिलसिले में मोहतात रहें। यह आप याद रखें, आपकी कोशिश के बगैर समाज में वैसे ही खुद ब खुद लोगों को पता चल जाए। मैं 10 लोगों के साथ मामला करके अच्छा मामला किया रहूं, मेरी अच्छी पहचान खुद ब खुद कायम रहे। मैं अगर 10 लोगों के साथ गलत मामला करूं, मेरा नाम खुद ब खुद लोगों में आ जाएगा। आपको मेरे तई तहकीक करने की जरूरत कम ही पड़ेगी। लेकिन अगर आप कोई खास मामला करना चाहते हैं, उस मामले से पहले तहकीक करना चाहें कर लीजिए। निकाह करना चाह रहे हैं, बेटी देना चाह रहे हैं, लेन देन का कोई मामला करना चाह रहे हैं, उस वक्त तहकीक करना चाहें कर लीजिए। लेकिन उससे पहले आम मिजाज क्या हो, आम मिजाज यही हो कि पीछे पड़ना तो दूर की बात, मैं कोशिश करूंगा लोगों की गलतियां मुझे मालूम ना हो, लोगों की गलतियां मुझे मालूम ना हो। नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को इसी बात की तरगीब दी, आकर मुझे लोगों की गलतियां ना सुनाया करो, मैं चाहता हूं जब लोगों में निकलूं तो मेरा दिल साफ रहे सबके लिए। सुभान अल्लाह, ये अदब हम और आपको याद रखना चाहिए कि जहां तक हो सके लोगों की लफ्जिशों को नजरअंदाज करें, देखकर अनदेखा करें जहां तक हो सके, और जहां तक हो सके उनके अयूब और कमजोरियों से बेखबर रहें, ताकि आप उनके साथ मामलात में अच्छे रहें। वरना अगर अयूब का पता रहेगा तो फिर या तो आदमी मुनाफकत करनी पड़ेगी या फिर मामलात उसके सही नहीं हो पाएंगे। इसलिए इस्लामी शरीयत के इस अदब का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। और आखिरी बात जो इस सिलसिले में कहना चाहूंगा अदब के सिलसिले में, वो ये कि देखें लोगों के साथ जब भी मामला करें तो मामलात में सफाई रखें, खुलापन रखें, यानी ऐसी चीज जिसके अंदर सामने वाले को भी साफ तौर पे आपकी तरफ से साफ बात समझ में आ रही, आप क्या कह रहे हैं क्या चाह रहे हैं, और उसकी तरफ से आपको भी समझ में आ रहे हैं क्या कह रहे हैं क्या चाह रहे हैं। साजिशी मिजाज, कहना कुछ समझना कुछ और सामने वाले के मतलब बात का कुछ मतलब निकालना, ये जो मिजाज है, इस मिजाज से आदमी को परहेज करना चाहिए। इसको कहते हैं खैर खाहाना मिजाज आदमी को अपनाना चाहिए। यानी एक लफ्ज में हम कहना चाहें तो आपके सारे मामलात में खैर खाही का पहलू गालिब होना चाहिए, खुलापन होना चाहिए, सफाई होना चाहिए, एकदम आदमी के आपके दरमियान मामलात गुफ्तगू सारी चीजों के अंदर एक वजाहत होनी चाहिए, खुलापन होना चाहिए। यह इस्लामी शरीयत के सिखाए हुए आदाब में से कुछ आदाब हैं। हमारे जो मामलात, समाजी मामलात, तिजारती मामलात, या किसी भी हवाले से रिश्ते नाते के हवाले से मामलात, जो भी हमारे मामलात हैं, उन मामलात में इन आदाब का हम ख्याल रखेंगे, हमारी शख्सियत निखर जाएगी और हमारे मामलात सुधर जाएंगे, बहुत सारे शर जन्म लेने से पहले खत्म हो जाएंगे और बहुत सारा खैर फैलेगा। और वो जो बात मैंने कही कि हमारी और आपकी शख्सियत ऐसी बन जाएगी, हमसे सबका भला होगा, अगर भला नहीं तो कम से कम लोगों का नुकसान हमसे नहीं हो पाएगा। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझको और आपको ऐसा ही मुसलमान बनाए, ऐसा ही इंसान बनाए और ऐसा ही मोमिन बनाकर इस दुनिया में मरते दम तक कायम रखें। आमीन। व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।